ये चौथा पाँच मणका है, L4 बोलते हैं। ये पांचवा मणका, इसको L5 बोलते हैं। इनके बीच में नस दबी है तो दर्द ये आएगा और यहाँ पे आएगा कूल्हे की तरफ, ऐसा ही आता है दर्द। हाँ, तो यहाँ नस दबी है। अपने को क्या करना पड़ेगा, इसको ऊपर की तरफ खोलना पड़ेगा, इस मणके को, और इस मणके को नीचे की तरफ खोलना पड़ेगा, तब जाके नस खुलेगी पूरी। राइट, वेरी राइट, गुड। बस बहुत ही बढ़िया चाइरोप्रैक्टर है ये, काइरोप्रैक्टर, हमारे इंडियन काइरोप्रैक्टर। सांस लो, देखिए छोड़ो बाहर।